हेलो दोस्तों, आज हम देखेंगे सिंगल डोर की वायरिंग। सिंगल डोर फ्रिज की वायरिंग सिंगल डोर में लगे उपकरणों को देखेंगे आज। क्या क्या उपकरण से लग के सिंगल डोर फ्रिज हमारा चलता है। ओके, ये सर्कल देखिए, ये हमारा कंडेंसर है। ये हमारा जो राउंड राउंड दिखाई दे रहा है ये कंडेंसर है। ये हमारा फिल्टर लगा हुआ है। यहाँ पे हमारा कंप्रेसर है। मेन जड़ कंप्रेसर से ही होता है। कंडेंसर का कार्य देखिए, कंडेंसर हमारा गैस को घुमा घुमा के वेपर से द्रव में बदलने का काम करता है। सिंगल डोर फ्रिज की इनसाइड, अंदर की साइड देखिए, यहाँ पे हमारा थर्मोस्टेट लगा है। थर्मोस्टेट का कार्य होता है कूलिंग का कंट्रोल करना। जैसे फ्रिज में हमें कितना कूलिंग चाहिए, इससे हम बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। यहाँ पे हमारा डोर स्विच लगा है, जिससे डोर बंद करने पर बल्ब बंद हो जाता है और डोर खोलने पर बल्ब जल जाता है, जिससे फ्रिज में रखे छोटे बड़े सामान को हम स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। सिंगल डोर फ्रिज की वायरिंग कैसे करें, सिंगल डोर फ्रिज में ठंडा कैसे करता है, सिंगल डोर फ्रिज की फुल वायरिंग एक ही वीडियो में आज देख लेंगे। सबसे पहले हम मेन बोर्ड से न्यूट्रल की सप्लाई लेते हैं, एक थर्मोस्टेट के किसी एक पिन में देते हैं। सबसे पहले हम न्यूट्रल की सप्लाई लेंगे, थर्मोस्टेट के किसी एक पिन में दे देंगे। अब थर्मोस्टेट जिस पिन में दिए उसी पिन से सप्लाई हम एक लेंगे और डोर स्विच में दे देंगे। डोर स्विच से एक सप्लाई निकलेगा, बल्ब में चला जाएगा। अब बल्ब से दूसरे पिन से सप्लाई निकलेगा तो आएगा स्टार्टिंग रनिंग के पिन में। एक सप्लाई समझ में आ गया, न्यूट्रल की सप्लाई हो गया। न्यूट्रल की वायरिंग हम कर दिए। अब हम फेस की वायरिंग करेंगे। फेस की वायरिंग में कुछ नहीं है, देखिए सीधा फेस की सप्लाई उठाएंगे, हम रिले में ले के डाल देंगे और थर्मोस्टेट के बचे हुए पिन से, चाहे ऊपर वाला बचा हुआ चाहे नीचे वाला, किसी एक पिन में देते हैं। एक पिन जो बचा हुआ है उसको सीधा ले आके कॉमन में दे देंगे, जिससे हमारा सिंगल डोर की बाहर की वायरिंग हो गया। जैसे मान लीजिए हम बाहर के अभी समझ रहे हैं, अभी फ्रिज के अंदर समझेंगे। फिर फ्रिज के अंदर कैसे वायरिंग करते हैं, ये तो बाहर इसी प्रकार से होता है वायरिंग, मगर अंदर वायरिंग थोड़ा सा चेंज है। सिंगल डोर की फ्रिज की फुल वायरिंग देखिए, यही है। देखिए ये डायग्राम है सिंगल डोर का, यही वायरिंग है आपका। अब समझने के लिए आपको समझाते हैं। पहले हम मेन बोर्ड लेंगे, मेन बोर्ड से न्यूट्रल की सप्लाई हम ये लाल वाले तार में देंगे। इसमें 3 तार होता है, लाल पीला हरा हो जाएगा या लाल हरा पीला हो जाएगा। कोई सा कलर है, कलर से हमें मतलब नहीं है, बस हमें मतलब है तो इसमें सप्लाई देने से मतलब है, कौन सा तार से किस चीज़ का सप्लाई दे रहे हैं। देखिए रेड वाले तार में हम सप्लाई न्यूट्रल का देंगे तो रेड वाले से ऊपर से निकलेगा। जब ऊपर से रेड वाले में निकलेगा तो हम उसमें ले जाके थर्मोस्टेट में देंगे। थर्मोस्टेट में दे दिए, उसी पिन से थर्मोस्टेट के अगले वाले वीडियो में देखे हम, थार्मो वाला स्टेट से जो पिन में हम देते हैं वह न्यूट्रल की सप्लाई, उसी पिन से हम सप्लाई लेते हैं। लेने के बाद हम डोर स्विच में दे देंगे, डोर स्विच के किसी एक पिन में देंगे, फिर उसके दूसरे वाले पिन से हम बल्ब में दे देंगे। बल्ब में देने के बाद एक सप्लाई निकलेगा बल्ब से दूसरे वाले पिन से, हरे वाले में गया, हरा वाला का सप्लाई नीचे से हम देखेंगे तो रिले बोल सकते हैं या स्टार्टिंग रनिंग के पिन में देंगे। ठीक है, उसके बाद एक थर्मोस्टेट के बचा हुआ पिन को हम येलो में दिए, येलो से उठा के ले आके सीधे कॉमन में यहाँ से ऐसे जोड़ा नहीं रहता है, इसी दिक्कत है जो ढका रहता है। ढकने का मतलब फ्रिज पीछे कंडेंसर होता है, कंडेंसर के अंदर से वायर ले गया होता है, वैसे ले जाएगा तो कंडेंसर हमारा जला देगा वायर को ना। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। देखिए एक बार और समझा देते हैं, मेन जड़ यही होता है। देखिए ये हमारा कंप्रेसर हो गया, यहाँ से हमारा
मेन सप्लाई लिख लेगा। इसमें करना कुछ नहीं है, इसको बस वायर को मिलाना। देखिए एक यहाँ पे पीला वाला वायर दिख रहा है आपको, एक भूरा कलर का दिख रहा है, 2 वायर दिख रहा है। एक गया है स्टार्टिंग के रनिंग में गया है, स्टार्टिंग रनिंग में, एक कॉमन में गया बस। और एक सप्लाई यहाँ से होते हुए एक सप्लाई और आया है, एक कॉमन में गया। यहाँ से सप्लाई गया, मेन बोर्ड से हम सप्लाई देंगे तो फ्रिज हमारा चलने लगेगा। फ्रिज में लगने वाले उपकरण को हम बता दे रहे हैं। ये हमारा डोर स्विच है। डोर स्विच का कार्य होता है दरवाजे को बंद करते समय बंद हो जाता है और दरवाजे को खोलते समय बल्ब जल जाता है, इससे बल्ब का कनेक्शन होता है। ओके, ये हमारा थर्मोस्टेट है। ये पीछे यह सेंसर निकला हुआ है। इस थर्मोस्टेट में 2 पिनें होती हैं। अलग अलग तरह का थर्मोस्टेट आता है मार्केट में, वो अपन देख लेंगे। ये तो सभी लोग जानते हैं कि बल्ब है। फ्रिज में बल्ब क्यों लगाया जाता है? छोटे बड़े रखे हुए सामान को हम स्पष्ट रूप से देख सकें, इसलिए बल्ब लगाते हैं।